अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज हम आए हैं इंटरनेशनल बिल्डिंग एंड कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री एग्जीबिशन में, एक्सपो सेंटर लाहौर में। ये आज ही लगा है और फर्स्ट डे है आज, तो हम यहाँ पर आज आए हैं विज़िट करने। देखते हैं अंदर चल के कि यहाँ पर ऑडियंस के लिए क्या क्या अट्रैक्शन है। अंदर चल के देखते हैं।